दोस्तों ये मेरी गाड़ी में डेफ एरर आ गया। डेफ एरर महिंद्रा की जीतो है। इसके पहले भी मेरी गाड़ी में डेफ एरर आया था मई 2023 में, और अभी ये मार्च 2024 में फिर ये डेफ एरर आ गया कि 270 किलोमीटर चलने के बाद मेरी गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी, इंजन स्टार्ट नहीं होने का। इसका प्रॉब्लम और सॉल्यूशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपकी गाड़ी में यूरिया रहे चाहे ना रहे, ये आता ही है प्रॉब्लम। कोशिश ये करें कि यूरिया ख़त्म नहीं होना चाहिए गाड़ी में। ख़त्म हो गया है तुरंत गाड़ी को वहाँ स्टॉप करो और यूरिया फिल करो सबसे पहले। और मैं जबलपुर के सर्विस सेंटर में गया। खैर महिंद्रा की सर्विस थोड़ी सी लेट लेती थी मगर काम अच्छा होता है। एक सप्ताह मेरी गाड़ी खड़ी रही, एक सप्ताह बाद उन लोगों ने नॉक्स सेंसर इसका चेंज करे थे। अक्सर ये प्रॉब्लम नॉक्स सेंसर में आके रुकता है महिंद्रा जीतो का। नॉक्स सेंसर चेंज करे, डेफ एरर ख़त्म हो गया। तो कोशिश ये करें कि अपना यूरिया इसमें ख़त्म नहीं होना चाहिए। कोई सी भी गाड़ी हो, यूरिया में अगर ये माल फंक्शन आया है, ट्रेन का निशान आता है माल फंक्शन, तो ये डेफ एरर तुरंत कहना चाहिए गाड़ी को अपना खड़े करके सबसे पहले उसमें यूरिया फिल कीजिए। यूरिया फिल कीजिए और उसके बाद उसको चलाना स्टार्ट कीजिए। फिर अब ये 270 किलोमीटर चलने के बाद मेरी गाड़ी ऑटोमेटिक इंजन ऑफ हो जाएगा। अब मुझे 270 किलोमीटर पहले उसको पूरा चलाना पड़ेगा। इसके पहले मई 2023 में जब मैं जबलपुर गया था तो वहाँ पर कंपनी वालों ने महिंद्रा एंड महिंद्रा सर्विस सेंटर वालों ने इसको पूरा किलोमीटर ख़त्म किए थे। मतलब उनने 3 दिन 4 दिन में पूरा इतने किलोमीटर चलाए थे गाड़ी को। उसके बाद फिर उसका नॉक्स सेंसर चेंज किए थे। नॉक्स सेंसर जैसे ही चेंज करे ये टोटल ये एरर हट गया। तो अगर आपकी गाड़ियों में कभी ऐसा डेफ एरर आए तो आप समझ लेना नॉक्स सेंसर का प्रॉब्लम है। और कभी भी सबसे पहले माल फंक्शन का लाइट ओपन होता है, माल फंक्शन का लाइट ओपन होता है तो सबसे पहले उसका निशानी ये है कि आप उसमें सबसे पहले यूरिया फिल कीजिए। आपकी गाड़ी में कौन सा यूरिया डलता है। ठीक है दोस्तों, अब मैं इजाज़त लूँगा आपसे। आपका अपना दोस्त सेमी अर्बन ब्लॉग्स 1983।